आधी रात 22 फरवरी 2026 एक तूफान जाग उठा जैसा पहले कभी नहीं देखा गया। ब्लिज़ार्ड 2026 उत्तर पूर्वी शहरों की ओर बढ़ रहा है। जो ठंडी हवा की लहर थी वह अब भयंकर तूफान में बदल चुकी है। मौसम विशेषज्ञ भी चौंक गए हैं। सड़कों पर बर्फ की चादर छा गई। हवाएं जानलेवा शोर कर रही हैं। लाखों लोग तैयार हैं तूफान का सामना करने के लिए। अराजकता में हीरो पैदा होते हैं। बचाव दल बर्फ में फंसे लोगों तक पहुंचने के लिए लड़